दिल्लीर प्रदूषण को मुकाबला करने कृत्रिम वर्षा कराइबा निमंते क्लाउड सीडिंग करा जायतिला किंतु यह विफल होईछि। कृत्रिम वर्षा कराइबारे प्रयास फेल हेबा परे आम आदमी पार्टी मुख्य अरविंद केजरीवाल निजर प्रतिक्रिया प्रकाश करिसेंति। से सीधासख दिल्ली सरकार को टार्गेट करिसेंति। अरविंद केजरीवाल दिल्ली रे क्लाउड सीडिंग परे कृत्रिम वर्षा नहेबा उपरे कहिसेंति। वास्तव में ए सरकार समस्त इंजिन फेल। से तांको प्रतिक्रिया आहुरी मध्य कहिसेंति ए सरकार संपूर्ण रूपे विफल होईछि। से सोशल मीडिया पोस्ट माध्यम ए बयान दैछन्। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली को वर्तमान घन प्रदूषण आस्तरण में घेरी रही एवं सरकार कृत्रिम वर्षा कराइबाकू चेष्टा करथिले। तेबे पाणीपाग विज्ञानी माने कहिसेंति जे वर्तमान क्लाउड सीडिंग पई यह सठिक समय नहीं। यूनिवर्सिटी ऑफ रीडिंग द नेशनल सेंटर फॉर एटमॉस्फेरिक साइंस रिसर्च साइंटिस्ट डॉक्टर अक्षय देवराज कहिसेंति जे क्लाउड सीडिंग एक एपरी कौशल जहाँ माध्यम केवल सही बादल गुड़ी को वर्षा कर जाई परिबो जेउथिरे पूर्वरु पर्याप्त आर्द्रता रही। तांको अनुसार यही कौशल स्वच्छ आकाश रु वर्षा कराई परिबो नाही। ए प्रक्रिया रे प्रथमे सही बादल गुड़ी को चिन्हट करा जाय जेउथिरु वर्षा हेबार संभावना थाए। यहाँ पर विमान रु सिल्वर आयोडाइड सोडियम क्लोराइड किंबा कैल्शियम क्लोराइड परि रासायनिक पदार्थ बादल भीतर को चला जाए जहाद्वारा जलबाष्प छोट छोट बंदा आकार रे घनीभूत होई वर्षार रूप मिलता है। ब्यूरो रिपोर्ट दिनलिपि लाइव। दिनलिपि लाइव को एबे ही लाइक शेयर सब्सक्राइब करंतु।